हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EWX में। और दोस्तों ये जो है एक टेस्टिंग वीडियो है और इसकी जो वीडियो वो जब आएगी, अगर ये एक्सपेरिमेंट पास होता है तो आएगी, वरना नहीं आएगी। और टेस्टिंग वीडियो में गाइस हमारे पास ये बैलून है और इसके अंदर क्या है कैसे है वो मैं आपको तभी बता दूंगा अगर ये एक्सपेरिमेंट पास हुआ तो। और गाइस वीडियो इसके बाद ही आ जाएगी और अभी फ़िलहाल इसे टेस्ट करके देखते हैं। क्या मुझे काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था, मुझे लग रहा था ये टेस्टिंग ही वीडियो इसकी लास्ट वीडियो ना हो जाए, क्योंकि गाइज ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है। इसीलिए उस वीडियो को मैं प्रॉपर सावधानी के साथ बनाऊंगा। बाकी इसे जो एक्सपेरिमेंट के लिए जो मैं इसे बहुत छोटे लेवल पर यूज़ कर रहा हूँ और अभी टेस्ट करके देखते हैं, तो वीडियो के बारे में बता दूंगा आएगी या नहीं आएगी। तो चलिए भाई, पहले तो भाई यहाँ पे आग जला भाई, इंजन भाई आग जलाओ और थोड़ा सा दूर खड़े हो जाना है। ये पास आ दो। तो भाई दोस्तों आग जल चुकी है और डर लग रहा है थोड़ा सा। गाइस जमीन देखो यार, ओबे यार ओ भाई यकीन नहीं हो रहा यार, इतनी तेज आवाज हुई है, सच बता रहा हूँ। कान नहीं फटे वरना सारी हदें पार हो गई। और भाई इस एक्सपेरिमेंट को हम काफी बड़े लेवल पर करने जा रहे हैं, तो काफी ज्यादा डर भी लग रहा है। और काफी ज्यादा मुझे अभी भी डर लग रहा था और मुझे ये लग रहा था कि इसमें किसी को कोई दिक्कत ना हो। और इसे हम जो है बहुत ही एकांत में आके शूट किया है और इसकी साउंड इतनी तेज है, आसपास के लोगों तक को सुनाई दे गया और भाग भाग के आ रहे हैं काफी लोंडे भाग के आ गए ये देखने के लिए कि यहाँ पर हुआ क्या है। तो वीडियो आएगी कंफर्म और टेस्टिंग पास हो चुकी है और उसी में बताऊंगा कि ये क्या है, कैसे और किस तरीके से इसने वर्क किया है। जो भी है सब कुछ मैं आपको उसी वीडियो में बताऊंगा। ये तो सिर्फ एक टेस्टिंग थी और इस वीडियो को भी मैं अपलोड करूंगा। इससे